संतोष जी, खांसी की समस्या कितने टाइम से थी आपको? मेरा कम से कम 15 साल हो गए उनका। मेरा खांसी में शुरू में तो दवाई ली तो मेरा हमको नहीं 2 5 6 साल चल रही मेरे लगातार। और वो मैंने सारा नाल कैप्सूल भी दिया बड़ में मेरा हमको नहीं। और मेरे बीच में आपका खून की उल्टी सी भी हुई 2 बार। अच्छा। और मैं बीच में छोड़ दी 6 7 साल लेके। और मैं ये भी घनी होगी खाट ले ली कौन उठने की हालत कौन दी जद बुरा बताया जद दूर आई। अच्छा, खांसी में कैसा होता था? खांसी के साथ पेड़ बलगम आम आता तो था? बहुत जोर को आम तो और मैं उर से दवाई लीजिए पच्चे ने मेरा बहुत फर्क हो आराम भी आयो। और मैंने खांसी भी बहुत कम हुई और मेरा सांस की शिकायत थी भाभी को नहीं भी बिल्कुल नहीं होती ये दिक्कत सांस में? हाँ इनको नहीं हुआ नहीं रात में मेरा दम सो घुटतो मैं सांस की वजह जैसे से। आप चलते फिरते थे तो आपके सांस फूलता हाँ था? मेरा बाल्टी भी कौन उठती। अभी? एक तो मैं सारा काम करूँ बाल्टी भी ले आऊँ उठा के पानी भी कर लूँ घड़िया भी ले आऊँ कोई दिक्कत नहीं होती है? कोई दिक्कत को नहीं हुआ। और जो पंप दिया था आपको वो पंप दिया मैं छोड़ दिया नहीं लेते अब? एक कौन लियो मैं। बिल्कुल भी नहीं? कोई टैबलेट का यूज करते थे आप? हाँ करती और अब एक कौन लियो गोली गाड़ी सब बंद हो गया है? हाँ 10 रुपया वो पत्ता हम तो वो मंगा के लेती हूँ डेली लेती। अच्छा, एक कौन लियो कब से नहीं लिया है अब? ये भी था दवाई ले आए 5 से कौन बिल्कुल भी नहीं लिया है? एक दिन भी कौन लियो। ठीक है। तो कभी सोचा था कि बीमारी जिसके लिए आप इतने लंबे टाइम तक दवा ले चुके थे और 15 साल निकल गए, तो कभी सोचा था ये ठीक हो जाएगी? मैं तो यार सोची कौन ठीक भी हो जाएगी। ठीक है।